परमेश्वर नाम का महिमा हो। प्रभु यीशु मसीह का नाम है, सभी को जय मसीह। आज का वचन भजन संहिता 103 उसका 8। यहोवा दयालु और अनुग्रहकारी, विलम्ब से कोप करने वाला, अति करुणामय है। यहोवा करुणामय है। परमेश्वर गहरी सहानुभूति और जरूर मददों की मदद करने की सहायता करता है और अनुग्रहकारी। परमेश्वर दया और अनुग्रह के साथ कार्य करता है और ऐसी सहायता करते हैं कि जिसके वो योग्य नहीं है और क्रोध करने में धीमा है। वो जल्दी क्रोधित नहीं होता है और अपने क्रोध को रोक लेता है। अति प्रेममय है। उसका प्रेम विशाल, प्रचुर और स्थिति है और दृढ़ प्रेम है। यूहन्ना 3:16 में हम देख सकते हैं, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा, उसने अपना एकलौत पुत्र दे दिया। जो कोई उस पर विश्वास करता है नाश ना होता है परंतु अनंत जीवन पाएगा। यह परमेश्वर का स्वभाव है। इसलिए आइए हम परमेश्वर को आराधना करें। परमेश्वर आपको आशीष दे। आमेन। Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. This today's scripture, Psalm number 103 verse 8. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. The Lord is compassionate. God feels deep sympathy and desire to help those who need, and gracious. God acts with a kindness and favor, offering help that is not deserved. Slow to anger, he does not quickly become provoked and holds back his wrath. Abounding in love, his love is vast, plentiful, and enduring, and steadfast love. John chapter 3 verse 16 says that God so loved the world that he gave his only son, that everyone who believes in him shall not perish but have eternal life. This is the nature of God. Therefore let's worship him. God bless you. Amen.